हेलो गाइस, वेलकम टू द चैनल। और आज हम बात करने वाले हैं अपने ओप्पो स्मार्टफ़ोन में अपनी मनपसंद रिंगटोन कैसे लगाएं। तो काफ़ी सिंपल सी स्टेप है जो आपको फॉलो करनी है और आपकी रिंगटोन जो है चेंज हो जाएगी। तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हमें जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे इसको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर आपको क्लिक करना है सिम वन रिंगटोन या सिम टू रिंगटोन, जिस भी सिम की आपको रिंगटोन चेंज करनी है उस पर क्लिक कर देना है। तो सिम वन रिंगटोन पे क्लिक करते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद आपको ये नीचे जो है आपको सभी ऑफिशियल रिंगटोन्स मिल जाएंगी। मगर हमें चाहिए सॉन्ग वाले रिंगटोन या कोई डिफरेंट म्यूज़िक वाले रिंगटोन। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट फ्रॉम फाइल्स में सेलेक्ट करने के बाद आपको सारे रिंगटोन्स मिल जाएंगी, सॉन्ग्स मिल जाएंगे। यहाँ पर क्लिक कर देना है और आपकी रिंगटोन जो है सेट हो जाएगी। सो काफ़ी सिंपल सी स्टेप है जो आपको फॉलो करनी है और रिंगटोन जो है आपकी चेंज हो जाएगी। थैंक यू वेरी मच। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, 1000 करवा दो बस एक बार, फिर कुछ भी नहीं चाहिए। और लाइक कर दो प्लीज़। बाय, थैंक यू।